दोस्तों, क्या आपको पता है बॉलीवुड मूवीज में जो अलग अलग सी मजेदार आवाज आता है, असल में वो आवाज कैसे रिकॉर्ड किया जाता है। आज के इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि ये आवाज कैसे रिकॉर्ड किया जाता है। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर आप भी इंडिया से हो तो वीडियो को अभी के अभी लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करें और अदर कंट्री वाले वीडियो में कॉमेंट करके बताओ कि आप कौन सी कंट्री से हमारी वीडियो देख रहे हो। नंबर 3, बॉलीवुड मूवीज में जो बारिश का सीन होता है, क्या आपने कभी सोचा है ये आवाज को रिकॉर्ड कैसे किया जाता है? असल में वो बारिश की आवाज नहीं बल्कि नमक और चीनी का आवाज होता है। नंबर 2, मूवीज में जो मैदान में घोड़े दौड़ने की जबरदस्त सीन होता है, जिसे सुनने के बाद हम बिल्कुल भी अंदाजा नहीं लगा सकते कि वो घोड़े की दौड़ने की आवाज नहीं है। असल में वो सूखे नारियल के टुकड़े की आवाज होता है। नंबर 1, रोहित शर्मा के एक्शन मूवी के फाइटिंग सीन जबरदस्त घूसे और थप्पड़ मारने की आवाज होता है। असल में वो आवाज कच्चे सब्जी को तोड़ के रिकॉर्ड किया जाता है।